Dear student, today we will start English grammar sentence for you. Watch this video from beginning to end to understand it. Watch it attentively so that you may understand it easily. Dear sentence, a group of words that makes a complete sense is called a sentence. A group of words, combination of words that makes a sentence. But there is a condition that the group of words should be its complete sense. The words in the group, it is kept, it is just put in a certain order. If you change the order of the word, it cannot make a complete sense. Suppose Ram goes to Patna. If you change the sequence of the words, that Ram to Patna goes, it cannot be said a sentence, because the sequence of the words you have changed and it doesn't make its complete sense. I mean ki words ka group jo pura meaning tayar karta hai, pura meaning banata hai, wahi sentence hota hai. Ram goes to Patna, ye complete sense hai iska. तो ये ग्रुप ऑफ वर्ड सेंटेंस है. लेकिन अगर हम कहते हैं राम टू गोज पटना, तो इसका कंप्लीट सेंस नहीं है. ये सीक्वेंस जैसे ही वर्ड का चेंज होता है, आप देखते हैं कि इसका सेंटेंस ये नहीं बन पाता है, क्योंकि इसका कंप्लीट सेंस नहीं होता है. तो ये कंडीशन है कि वो ग्रुप ऑफ वर्ड जो है वो सेंस को कंप्लीट करे, उसके मीनिंग को पूरा करे, तभी वो सेंटेंस है. नाउ इट्स काइंड्स. Sentences are of five kinds according to traditional grammar. There are five kinds of sentence, but in the modern grammar you will see only there are four kinds. The optative, the fourth kind that you see, the optative sentence here, it is not given in the modern grammar. But what is the meaning of optative, and what type of sentence can be said an optative sentence, I will explain in this very class. The first one, assertive sentence. In other word, it has also its name, statement sentence. A sentence that stands for a statement. Statement means kathan, something told about someone, that is a statement. A sentence that begins with a capital letter, ends with a full stop, and makes a complete sense, it is a statement, something told about someone else. It may be about myself, about yourself, about some others, but something told about someone, that is a statement. For example, boys are playing in the ground. Here the sentence says about the boys. There is a statement that boys are playing, they are playing in the ground. So this type of sentence, that is a statement. आई मीन कि जो सेंटेंस एक स्टेटमेंट बताता है, ए सेंटेंस दैट स्टैंड्स फॉर ए स्टेटमेंट, जो सेंटेंस स्टेटमेंट बताता है वो सेंटेंस एसर्टिव सेंटेंस या स्टेट. कई ग्रामर के बुक में आप देखेंगे इसको डिक्लेरेटिव सेंटेंस के नाम से भी लोग जानते हैं, द सेम थिंग. नाम अलग अलग हो सकते हैं लेकिन वो एक ही चीज़ है. एसर्टिव कहिए, डिक्लेरेटिव कहिए, स्टेटमेंट कहिए, वो तमाम सेंटेंस एसर्टिव सेंटेंस कहलाते हैं, जो स्टेटमेंट बताते हैं, यानी किसी के बारे में. द बॉयज आर प्लेइंग इन द ग्राउंड, इसमें बॉयज के बारे में कहा गया है. आई एम गोइंग टू मार्केट, आई के बारे में कहा गया. ही इज प्लेइंग इन द ग्राउंड, ही के बारे में कहा गया. दे वॉच मूवी ऑन देयर टेलीविजन सेट, दे के बारे में कहा गया. तो इस प्रकार का सेंटेंस जो किसी के बारे में नॉर्मली कहा गया है, केवल एक स्टेटमेंट है, वो सब सेंटेंस स्टेटमेंट या असर्टिव सेंटेंस कहलाता है. द सेकेंड, दैट इज इंट्रोगेटिव. द इंट्रोगेटिव वर्ड हैज बीन मेड ऑफ इंटरोगेट. द बेसिक वर्ड इज इंट्रोगेट. इंट्रोगेट मीन्स पूछताछ करना, जानकारी लेना. टू क्वेश्चन, टू आस्क, इंट्रोगेटिव क्वेश्चन सेंटेंस. ए सेंटेंस दैट स्टैंड्स फॉर ए क्वेश्चन, ए सेंटेंस दैट आस्क्स ए क्वेश्चन, वो सेंटेंस जिसके द्वारा आप क्वेश्चन पूछते हैं, वो सेंटेंस जो क्वेश्चन पूछने के लिए यूज होता है. ए सेंटेंस विच इज यूज
टू आस्क ए क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन सेंटेंस और इंट्रोगेटिव सेंटेंस. इंट्रोगेटिव सेंटेंस आर ऑफ टू टाइप्स, सिंपल इंट्रोगेटिव, डबल इंट्रोगेटिव. सिंपल इंट्रोगेटिव इज ए सेंटेंस बिगिन्स विथ ए वर्ब. आर यू रेडी? इज ही रेडी? आर दे गोइंग टू स्कूल? इस टाइप का सेंटेंस इज, एम, आर, वाज, वेयर, कैन, कुड, कैन यू डू दिस, इससे शुरू होने वाला, किसी वर्ब से शुरू होने वाला सेंटेंस सिंपल इंट्रोगेटिव सेंटेंस. आप देखेंगे इस सेंटेंस के अंत में मार्क ऑफ इंट्रोगेशन, आई मीन क्वेश्चन मार्क वहां पर आपको मिलेगा. ये सेंटेंस इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछने के लिए यूज होता है. और सेकेंड जो डबल इंट्रोगेटिव होता है उसमें देखेंगे वो डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होता है. वेयर आर यू गोइंग? वेन विल यू रिटर्न? व्हाट डू यू डू? इस प्रकार का सेंटेंस. व्हेन, व्हाट, व्हाई, हु, हुज, हुम, व्हिच, हाउ, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इससे शुरू होने वाला. ए सेंटेंस बिगिंस विथ ए डब्ल्यू एच वर्ड, दैट इज सेड डबल इंट्रोगेटिव. ए सेंटेंस बिगिंस विथ ए वर्ब, दैट इज सेड सिंपल इंट्रोगेटिव. तो दो तरह के इंट्रोगेटिव सेंटेंस हमने देखे, एक सिंपल इंट्रोगेटिव दैट बिगिंस विथ ए वर्ब एंड द सेकेंड दैट इज डबल इंट्रोगेटिव बिगिंस विथ ए डब्ल्यू एच वर्ड. थर्ड, इंपरेटिव सेंटेंस. एन इंपरेटिव सेंटेंस रेफर्स कमांड, एडवाइस और रिक्वेस्ट. ऑर्डर, एडवाइस और रिक्वेस्ट. सपोज गो देयर, कम हियर, सिट डाउन, सच टाइप ऑफ सेंटेंसेस दे रेफर्स ऑर्डर. ब्रिंग ए ग्लास ऑफ वाटर, फेच ए कप ऑफ टी. These sentences refers some order, some command. They are imperative sentence. Advice: rise early, go to bed early. Normally you will see that such type of sentences, they begins with the main verb. The subject of this sentence, you, it is understood. It is silent. You will not see in the sentence. इसमें यू इसका सब्जेक्ट होता है, जो साइलेंट होता है, छिपा हुआ होता है, अंडरस्टूड होता है. ये मेन वर्ब से शुरू होता है. गो देयर, कम हियर, यहाँ गो से, कम से शुरू होने वाला सेंटेंस है. सिट डाउन, सिट से शुरू होने वाला सेंटेंस है. इस प्रकार का सेंटेंस इंपरेटिव सेंटेंस कहलाता है, जो ऑर्डर, एडवाइस या फिर रिक्वेस्ट, प्लीज हेल्प मी, काइंडली, सिट हियर, इस प्रकार का सेंटेंस जो प्लीज या काइंडली से शुरू होता है लेकिन उसके जस्ट बाद मेन वर्ब सेंटेंस का रहता है, ये सेंटेंस इंपरेटिव सेंटेंस या कमांड सेंटेंस कहलाता है. द फोर्थ दैट इज ऑप्टेटिव सेंटेंस. ऑप्टेटिव सेंटेंस को अभी जो मॉडर्न ग्रामेरियन है उन्होंने नहीं लिया है, एक्सेप्ट नहीं किया है, इसको मर्ज कर दिया है एक्सक्लामेटरी के साथ. एक्सक्लामेटरी सेंटेंस के साथ ही इसको जोड़कर देखा जाता है, बिकॉज दो कारण है इसके. एक तो होता क्या है कि ऑपरेटिव सेंटेंस की परिभाषा ये है, द डेफिनेशन ऑफ ऑपरेटिव सेंटेंस दैट इज ए सेंटेंस दैट शोज हर्टली डिजायर, योर हर्टली डिजायर, नॉट कॉमन डिजायर. दो प्रकार की इच्छा हो सकती है, योर विश, योर विल, योर डिजायर मे बी ऑफ टू टाइप्स. एक तो कॉमन और दूसरा जो हर्ट से जुड़ा हुआ, जो आपकी इमोशन से, आपकी भावनाओं से जुड़ा हुआ. सपोज आप किसी को देखने जाते हैं हॉस्पिटल में, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, आप कहते हैं मे गॉड ब्लेस हिम विथ गुड हेल्थ, भगवान उसको जल्दी अच्छा कर दे. इट्स योर हर्टली डिजायर एंड सच टाइप ऑफ सेंटेंस दैट शोज योर हर्टली डिजायर दैट इज ऑप्टेटिव सेंटेंस. है क्या इसके अंत में भी मार्क ऑफ एक्सक्लामेशन होता है? इसके अंत में भी मार्क ऑफ एक्सक्लामेशन, ये वाला चिन्ह मार्क ऑफ एक्सक्लामेशन इसके अंदर में भी होता है, इसके लास्ट में भी होता है और एक्सक्लामेटरी के लास्ट में भी होता है. इसमें भी क्या है कि ये डिजायर जो होता है, ये जो आपका आपकी इच्छा है, ये हर्टली डिजायर, इट कम्स सडनली, अचानक आपके दिल में आता है. और एक्सक्लामेटरी में भी जो इमोशंस हैं, जो फीलिंग्स हैं आपके, वो सडनली आते हैं. इसलिए इस बात को ध्यान में रख के ग्रामेरियन ने ऑप्टेटिव को एक्सक्लामेटरी के साथ ही मर्ज कर दिया. इसको भी एक्सक्लामेटरी के रूप में ही काउंट करता है, लेकिन ट्रेडिशनली हम लोग जो जानते हैं वो ट्रेडिशनली जो भी ग्रामेरियन है, बेसिक्स ग्रामर के बुक को आप जब देखोगे तो आप पाओगे उसमें कि ऑप्टेटिव सेंटेंस अलग से दिया हुआ है, जो विश या विल, यानी आपकी दिली इच्छा, आपके हृदय की इच्छा, आपकी कामना. जैसे मान लीजिए
कोई आदमी, इसमें कई प्रकार की इच्छा हो सकती है, वो अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है, लेकिन वो इच्छा, जैसे मान लीजिए कि किसी को कोई कष्ट हुआ, किसी को आपकी वजह से तकलीफ हुआ, वो आपको अभिशाप दे सकता है, वो कर्ज कर सकता है, तो उस प्रकार का विषय, मे ही डाई ऑफ कॉलरा, ये इस प्रकार का सेंटेंस जो कर्ज के लिए यूज किया गया, ये भी एक कहीं ना कहीं दिल से जुड़ी हुई इच्छा है। तो इस प्रकार का सेंटेंस ऑप्टेटिव सेंटेंस, विश या विल सेंटेंस कहलाता है। एंड द लास्ट दैट इज एक्सक्लामेटरी सेंटेंस, और अंतिम है एक्सक्लामेटरी सेंटेंस दैट शोज एक्सक्लामेशन, इट एक्सप्रेसेस सडन एंड स्ट्रोंग फीलिंग ऑफ योर हर्ट, द फीलिंग शुड बी सडन एंड ऑल्सो स्ट्रोंग। आपके हर्ट का जो फीलिंग है, आपकी जो भावना है, इट शुड बी सडन द फर्स्ट, एंड सेकेंडली इट शुड बी स्ट्रोंग। सच टाइप ऑफ सेंटेंस कम्स स्पॉन्टेनियसली फ्रॉम योर टंग, ये अपने आप मुंह से निकल जाता है। सपोज कीजिए कि आप किसी के घर गए, आपने देखा कि उसके भेष में, उसके गमले में एक बहुत ही खूबसूरत बड़ा सा एक गुलाब खिला हुआ है, आपके मुंह से निकलता है व्हाट ए ब्यूटीफुल रोज। आपको किसी ने कहा नहीं, आप ऐसा सोच कर नहीं गए वहां पर कि गुलाब देखेंगे तो हमको क्या कहना है, लेकिन गुलाब पर नजर पड़ते ही सडन आपके मन में आता है, और फिर वो फीलिंग जो आपका है, जो खुशी का एक अनुभव आप करते हैं, जो एक आपकी भावना है, जो जिसमें आपको ये इतना स्ट्रोंग है, वो इतना मजबूत है कि सेंटेंस अपने आप आपके मुंह से बाहर निकल जाता है व्हाट ए ब्यूटीफुल रोज। सपोज कीजिए कि आप जा रहे हैं, अचानक आपकी नज़र पड़ती है कोई बहुत भयानक वेनोमस स्नेक, काला रंग का एक बहुत ही विषैला सांप आपकी नज़र पर आ जाता है रास्ते में। आप सोच कर नहीं जाते हैं कि सांप देखेंगे तो क्या कहना है, या सांप देखेंगे तो यही बात कहनी है, आपके मुंह से निकलता है व्हाट ए फायर स्नेक। भय का जैसे ही फीलिंग आपके अंदर में आता है, वो मोमेंट, वो एक आवेग बनता है, वो एक संवेग बनता है मन का, और मुंह से निकल जाता है कि अरे वाह कितना बड़ा सांप, कितना जहरीला सांप। इस प्रकार का सेंटेंस, सच टाइप ऑफ सेंटेंस, दे आर एक्सक्लामेटरी सेंटेंस दैट शोज योर एक्सक्लामेशन, योर सडन एंड स्ट्रॉन्ग फीलिंग ऑफ हर्ट। तो इस प्रकार से हमने देखा कि सेंटेंस ग्रुप ऑफ वर्ड है जो कंप्लीट सेंस बनाता है, ए ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट मेक्स ए कंप्लीट सेंस इज कॉल्ड ए सेंटेंस। अब ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स एक खास सीक्वेंस में होता है, अगर सीक्वेंस चेंज कर देंगे तो वो कंप्लीट सेंस नहीं बनाएगा, तो फिर वो सेंटेंस नहीं होगा। केवल राम मोहन गोज पटना ऐसा कह देंगे तो सेंटेंस नहीं बनेगा, ये भी ग्रुप ऑफ वर्ड है। इसके लिए कंप्लीट सेंस का होना जरूरी है, ये कंप्लीट सेंस का होना बहुत जरूरी है, ये बहुत आवश्यक शर्त है इसकी। और इसके बाद इसके काइंड्स हैं, असर्टिव जो स्टेटमेंट है, जो किसी के बारे में कही हुई, नॉर्मली इट इज सेड अबाउट समवन, समथिंग टोल्ड अबाउट समवन। दूसरा इंट्रोगेटिव, इट इज यूज्ड टू आस्क ए क्वेश्चन। इंपरेटिव, इट शोज, इट रेफर्स सम ऑर्डर एडवाइस और रिक्वेस्ट, जो ऑर्डर एडवाइस या रिक्वेस्ट बताता है, मेन वर्ब से शुरू होता है, इट बिगिंस विथ ए मेन वर्ब, विद द मेन वर्ब। और फोर्थ ऑप्टेटिव, दैट शोज योर विश और विल, बट योर विश और विल शुड बी रिलेटेड टू योर हर्ट, हृदय से जुड़ा हुआ जो भावना, हृदय से जुड़ी हुई जो भावना है, हृदय से जुड़ी हुई जो बात है, ऐसी इच्छा को व्यक्त करने वाला सेंटेंस, ऐसा सेंटेंस, ए सेंटेंस दैट रेफर्स द फीलिंग ऑफ योर हर्ट, द डिजायर ऑफ योर हर्ट, दैट इज ऑप्टेटिव, ये ऑप्टेटिव सेंटेंस। एंड द लास्ट वन दैट इज एक्सक्लामेटरी, ये एक्सक्लामेशन शो करता है, सडन एंड स्ट्रोंग फीलिंग ऑफ योर हर्ट इट शोज, ये आपके हृदय के अचानक और मजबूत भावना, जिसके कारण से स्वतः स्फूर्त स्पॉन्टेनियसली द सेंटेंस कम्स थ्रू योर टंग। इसमें कोशिश करके आप नहीं बोलते हैं, ये अपने आप आपके मुंह से निकल जाता है। ये आपका फीलिंग भय का हो सकता है, प्रेम का हो सकता है, घृणा का हो सकता है, ये आश्चर्य का हो सकता है, खुशी का हो सकता है, किसी भी प्रकार का फीलिंग हो सकता है। इस प्रकार का सेंटेंस, दे आर एक्सक्लामेटरी, और द सेंटेंस इज सेड एक्सक्लामेशन सेंटेंस। टुडे दैट इज इनफ फॉर यू, जस्ट रिवाइज द चैप्टर, रिवाइज द टॉपिक एट योर होम,
And if there is something difficult, if there is something confusing, must ask your teacher, must consult me on my number that is given. आप इसमें कोई भी कन्फ्यूजन आपका हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, जो भी प्रश्न हो, आप जो भी क्वेरी हो आप कर सकते हैं. थैंक यू.